warm welcome to The Pulse, your fortnightly show that gets you a threadbare analysis of issues impacting the larger society. I'm Neelu Vyas. In today's episode, I'm going to talk to you about an issue that normally men and women stay away from talking. It's a subject which is surrounded by taboos, sense of shame, and has led to a widespread unhygienic practices across India and the world. May 28th is observed as the Global Menstrual Hygiene Day. And to give you some shocking numbers in the Indian context, only 12% of India's 355 million menstruating women use sanitary napkins. Over 88% of women resort to shocking alternatives like unsanitized cloth, ashes, and husk sand. Incidence of reproductive tract infection is 70% more common among these women. So where does India stand on the menstrual hygiene map? Are we still stuck with the social, cultural, and religious barriers, which puts the women into silence? Joining me now, some very popular faces in this field. Miss Manushi Chiller doesn't need an introduction. Miss World, who's championing the cause of menstrual hygiene across the world. I welcome her. Next to her is Dr. Bharati Lavekar. She's the BJP MLA from Versova, Mumbai. Also, the person who set up the first digital bank for sanitary napkins. Next to her is Meenakshi Gupta, co-founder of the NGO Goond, which is a big name in the field of their contribution to menstrual hygiene. And next to her is Shipra Mathur, a renowned senior journalist who specializes in women issues. And also joining on the program are young girls and male participants on this issue. I welcome all of you on this special program. So let me begin by asking the first question to Manushi. Thank you again for sparing time. I know you're on a whirlwind tour on your humanitarian trips. It's very difficult for you to find time for a program like this, and especially an hour-long program. But your opening statement as to what the concept of menstrual hygiene in India is. You've been working through and through for all these years on menstrual hygiene. What, according to you, is the situation where people have not understood what menstrual hygiene is? It's an issue that we started working on in India, but now we've gone to other countries as well. And we realized that it's not just in India, it's happening all over the world, but the cause is different. Of course, in India, there is a lot of economic barriers and of course the taboos. Menstruation as a topic is something which even in educated families, it's not discussed. And when I started this, honestly, my very first session that I held, not a single person turned up. And I felt, and I realized as an 18-year-old, that's very, you know, it just put me down as an 18-year-old. But slowly when I understood, we realized that everyone has a different way of thinking. Like we went to different places. We went to north, south, west, east. Everywhere there are different kinds of taboos. Across India. There are certain villages I wouldn't name where people would probably own an iPhone, but they would still feel spending $500 on sanitary pads every month is a big deal because it's their mindset. They don't feel they need to spend on it. Or there were places where, there were villages in Uttar Pradesh where I went to where children didn't even have clothes. So how can you expect them to afford a sanitary pad? Right. So that there were different kinds of issues and we tried to solve them according to the different places. But like I said, the effect is the same that we are seeing poor menstrual hygiene. And like you spoke about the facts of, you know, the increased number of reproductive tract infections. But at the same time, there are different causes. So there was a different approach that we had. Absolutely. Yeah. Dr. Bharati Lavekar, you've been doing some path-breaking work as far as menstrual hygiene is concerned. You were the person who set up the first digital bank for sanitary napkins. Do you really find the change coming in the society now? सच में बताऊं तो जब मैंने स्टार्ट किया सैनिटरी पैड बैंक आज एक साल पूरा हो रहा है ओके कांग्रेचुलेशंस टू यू थैंक यू सो मच प्लीज गिव हर अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज इन दिस और जब हमने शुरू किया तो राष्ट्रपति अवार्ड भी हमें मिला फर्स्ट सैनिटरी पैड बैंक है इसलिए फर्स्ट लेडी अवार्ड और ये बैंक जो है वो डिजिटल है जब मैंने 25 साल से मैं काम कर रही हूँ इस फील्ड में और मैंने देखा कि हमारे यहाँ मुंबई में भी नॉट ओनली विलेज जहाँ जहाँ हम देखते हैं सर्वे किया तो चाल हो झोपड़पट्टी हो थोड़ा लोअर मिडिल क्लास हो वहाँ पर भी आज भी सैनिटरी पैड यूज़ नहीं करते हैं कपड़ा करते हैं यूज़ करते हैं दुपट्टा यूज़ करते हैं उनको ये पता भी नहीं है कि हमारे यहाँ 27% सर्विकल कैंसर जो होता है ये
हाइजीन नहीं होता है इसीलिए वहाँ पे हो जाता है। लेकिन ये अवेयरनेस होना बहुत ज़रूरी है, हमारे यहाँ अफोर्ड नहीं किया जा सकता ये तो बात है, लेकिन अवेयरनेस नहीं है ये सबसे पहली बात है। और आज ये सबसे बड़ा रीज़न यही है कि आज राज्यसभा टीवी भी इतने बड़े इशू को लेकर आज एक घंटे का कार्यक्रम इस पर कर रहा है, और आप लोग जैसे लोग जो हमारे साथ स्टूडियो में जुड़े हैं आई थिंक उनकी वॉइसेज आज बहुत मैटर करेंगी। और आप लोग से भी अभी सवाल करेंगे क्विक कॉमेंट्स इन लोगों से लेने के बाद। मीनाक्षी, योर NGO इज ऑल्सो मेकिंग सम काइंड ऑफ अ डिफरेंस इन द फील्ड ऑफ मेंस्ट्रुअल हाइजीन, टेल अस अ लिटिल अबाउट योर इनिशिएटिव्स, व्हाट यू आर एक्चुअली डूइंग। See, we started working on this issue about 10 years ago. Okay. And today, your tagline something says like just a piece of cloth. Not just a piece of cloth. Because now after 10 years of work in this area and after having reached out more than 40 lakh cloth pads, we realize that it is not an issue just to do with pads. We realize that it is to do with a woman's dignity. Right. We realize it is to do with a woman's awareness about her health. How does she connect it with her health? The whole menstrual hygiene issue, how does she see it? And also we realize that it is not something which is only in the villages. It is something that women are facing in the cities as well. Yeah. Whether it is the slums, there may be an issue of maybe some woman not being able to access a pad. But the fact that women are not able to talk about it, whatever be Absolutely. The issue, like Manashi was just saying that there are different issues in different places. So in a city like Delhi, there might be a different issue that women are facing, but in a village of Uttar Pradesh or in Bihar, women are facing different kind of issues. Absolutely. But the common thread which runs through is that women are not able to talk about it because there is a huge culture of shame and silence around it. Right. In fact, this is the basic problem behind how you tackle and combat the issue of menstrual hygiene and how you really take it forward. What is your view, Tripti? I mean, you've been writing on such issues for quite some time and you have gone down to the villages. What is the basic roadblock you face when you interact with women, especially in the rural areas? So I think as all of them have portrayed it, that it is related to women dignity per se. But one thing I think, you know, in past years, I've seen some buzz around this issue. And I've realized that, you know, over a period of time that maybe we didn't have the terminology also because of the taboos attached to it, because of the myths attached to it, because of the superstitions around this issue. And it was largely seen as a woman issue. Right. And which it is not. It is largely a health management issue. You know, if you link it, because, you know, if you see the data, it's staggering data are there, because, you know, it is directly linked to a girl. Especially school-going girls, you know, their dropout, their attendance in the school, and their education is directly related. And I'm so happy to actually highlight this fact also. In 2014, perhaps, Prime Minister spoke first about women toilet issue, you know, girl toilet issues. And that has direct linkage with this issue as well, because they are coming to, you know, to get education, is directly linked to this Absolutely. Hygiene issue. Yeah. And this should be seen as a primarily as a health and largely as a health management issue. Right. And people are still, as Meenakshi was also saying, that, you know, silence is the problem. So charcha aur chuppi, ye jo problems hain hamari, ki hum kabhi charcha mein is issue ko laye nahi, aur hamare paas wo bhasha shayad hindi mein khaas taur se, in English I suppose. Hindi mein mujhe do itne acche shabd de diye hain ki charcha aur chuppi. To aaj hum charcha bhi karenge aur yahan baithe logon ki chuppi bhi todenge. To ab aap logon se poochti hu ki aaj sabse pehle to aapse ye jana chahungi ki ye jo word periods hai, सैनिटरी नैपकिन्स हैं, पैड्स हैं, पहले मैं मेल्स से यहाँ पे हमारे साथ मेल्स मौजूद हैं उनसे पूछूंगी कि आप में ऐसे आज कितने लोग हैं जिनकी बहनें या अगर आपकी वाइफ्स को अगर पीरियड्स हो जाते हैं और आप केमिस्ट शॉप में जाके अगर आपको या कहीं से भी एक सैनिटरी नैपकिन खरीदनी हो तो क्या आपके मन में एक झिझक है? बिल्कुल ऑनेस्टली बताइएगा. प्लीज़ रेज योर हैंड्स. वेयर इज़ अ माइक? यस स्टार्ट ऑफ प्लीज. कोई झिझक नहीं है. इंट्रोड्यूस योर सेल्फ. अपना नाम बताइए. सुशांत, आई एम प्रिपेयरिंग फॉर सिविल सर्विसेज. ओके. And my question is to all the panelists. Question आप बाद में करिएगा, पहले अपना बताइए. Question बाद में करेंगे. मुझे कोई झिझक नहीं है इस चीज़ से. इसमें से ये तो नेचर की कॉल है, इसमें हम इसको कंट्रोल कर नहीं सकते हैं. तो फिर जो इसके लिए हम कर सकते हैं आगे, इसके लिए जो भी प्रिकॉशंस के लिए जो भी कर सकते हैं वो करना चाहिए हमें. Okay. इसके लिए कोई शर्म की बात इसमें है नहीं. आप इसलिए तो नहीं बोल रहे हो कि आज टीवी कैमरा नहीं, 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 नहीं. ओके. ये माइक दूसरे आपके पीछे भी कुछ लोग हैं, मैं उनसे भी सुनना चाहूंगी. फीमेल्स के पास बाद में आऊंगी. हाँ बोलिए. yes. अपना नाम बताइए. मिथिलेश कुमार सिन्हा. मेरा यह मानना है कि ये क्वेश्चन आप मेरे से पूछा, जैसे हम लोग तो
अर्बन एरियाज में, शहर में तो कोई झिझक नहीं है, लेकिन थोड़ा जोर से बोलिए, आपकी आवाज़ नहीं आ रही मुझे। मैं बोल रहा हूँ कि जो आप पूछे कि आप लोगों का झिझक है कि नहीं आप इस इशू के लेकर, तो हम लोग तो अर्बन एरियाज में है तो हम लोग को कोई इशू नहीं है, लेकिन उन मेलों का क्या जो गाँव में रहते हैं या बहुत से ऐसे जो इस बात पर चर्चा तो दूर, मतलब अगर सुनने के भी सुनने से भी दूर हो जाते हैं इस बात के लिए। तो जो मैंने अभी बोली कि चुप्पी और चर्चा तो ये बहुत जरूरी है, चुप्पी और चर्चा। लोग इतने साइलेंट होते हैं इस मुद्दे को लेकर, और इसके पीछे रीज़न तो बहुत है, एक दो नहीं है, चाहे कल्चरल हो, इकोनॉमिक हो, सोशल हो, इशू तो बहुत है, लेकिन सबसे बड़ी बात लोग इस बात को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं कि ये भी एक चीज़ है, ये भी एक होता है, क्या इस पे बात किया जाए, नहीं किया जाए, पॉजिटिव क्या है। लेकिन अपने देश का जो कल्चरल रेवोल्यूशन अभी तक रहा है तो मेल्स तो कभी बात ही नहीं करते थे इस पे। मेल्स हमारे देश का कल्चर, आप देखिए रूरल एरियाज का पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, ऐसे नहीं है अर्बनाइज है, अर्बनाइज होते हुए भी हम लोग अपना कल्चरल जो है इतनी मजबूती के साथ पकड़े हैं, ये बहुत बड़ा इसी कल्चर छोड़ नहीं सकते। तो उन लोगों के बारे में सोचना, डाटा बहुत खराब है हमारे देश का, देख लीजिए 88% के आसपास। वो हमने बताया अभी अपने प्रोग्राम में। आप अपना माइक अब किसी दूसरे पर्सन को दीजिए। अच्छा प्लीज गो अहेड, इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। अविनाश गौड़, एमपी से हूँ मैं जी। मैम बिल्कुल झिझक होती है क्योंकि मैंने आज तक ये कभी फेस किया नहीं, और ना ही सरकार ने इतना अच्छा या किसी भी किसी ने इतनी जागरूकता फैलाई नहीं, ना मुझे पता चला। धीरे धीरे मैं इन चीजों को समझ रहा हूँ, तो बिल्कुल मुझे तो झिझक होती है इस चीज़ में। तो आज जब आप इस प्रोग्राम के लिए आ रहे थे जी, तो आपको लग रहा था कि वो एंकर पता नहीं मुझसे क्या सवाल पूछेगी? नहीं, मुझे बिल्कुल, और मैं क्या जवाब दूंगा? बिल्कुल मुझे लग रहा था पूछेंगे क्या, मुझे पता था, मैं प्रिपेयर था क्या जवाब देना है, जो है वो सच है वो। तो आपको झिझक होती है? बिल्कुल मैम, कभी फेस नहीं किया मैंने इस टाइप का, कभी कोई ऐसा हुआ नहीं, तो इसलिए मुझे झिझक लगता है, मुझे झिझक होती है। आपके घर में आपकी वाइफ या बहनें, आपके घर में फीमेल्स जो है उनसे किस तरीके का संवाद आप करते हो? कोई मौका नहीं मिला, कोई ऐसा फेस ही नहीं हुआ कभी संवाद करने का, कोई मौका ही नहीं मिला। Okay. ऐसा कुछ मौका नहीं है ना, मैंने कभी संवाद किया इस चीज पे। चलिए, तो आज आप इस चर्चा के लिए तैयार हैं? बिल्कुल मैम, बिल्कुल तैयार हूं। और आप आज ये प्लेज लेंगे कि आप ये चुप्पी तोड़ेंगे और अपने फैमिली में जाकर बात करेंगे इसके बारे में? मैंने ये बोला मैंने कभी फेस नहीं किया, इसका okay. मतलब ये नहीं कि मैं चुप्पी नहीं तोड़ूंगा या चुप्पी तोड़ना नहीं चाहता, लेकिन okay. मेरे साथ कभी ऐसा हुआ नहीं। वेरी गुड, वेरी गुड। ओके, जस्ट पास ऑन योर माइक नाउ, लेट मी कम टू सम ऑफ द फीमेल पार्टिसिपेंट्स हु हैव कम हियर। ओके, यू वांट टू से, ओके गो अहेड, इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। मैम मेरा नाम सुदेश है, और मेरे साथ लास्ट वीक ही ये इंसिडेंट हुआ। मेरी बहन मेरे फ्लैट में मेरे साथ मूव हुई अपने हॉस्टल से, तो मुझे थोड़ा सा आइडिया था ये मेंस्ट्रुअल साइकिल का क्या होता है, जस्ट बिकॉज ऑफ माय फ्रेंड्स। तो जब उसको हुआ तो आई अंडरस्टूड के मतलब शी इज़ फेसिंग मूड स्विंग्स, तो मैंने उसको बता दिया था कि कुछ दिक्कत हो, कुछ चाहिए हो तो मुझे बता देना, शर्माना मत इस तरीके से, मैंने उसको इनडायरेक्टली बोल दिया। तो उसने मुझे मैसेज कर दिया, भैया मेरे को खजूर और वो खरबूज चाहिए, शी हैड टू ईट डेट्स एंड खरबूज एट अ टाइम, देन आई अंडरस्टूड व्हाट इज़ द प्रॉब्लम, यू नो मूड स्विंग काइंड ऑफ थिंग, देन आई वॉकड अ माइल एंड बॉट हर खरबूज एंड डेट्स। लेकिन अभी तो आपकी जैसे सिस्टर ने आपकी बताया और कुछ साइन लैंग्वेज में या कैसे भी उसको आपको समझ में आया कि भाई मूड स्विंग्स होते हैं तो आपको उसको डेट्स देने चाहिए, लेकिन कभी भी खुल के आपके परिवार में कभी ऐसी चर्चा हुई आपके मदर से या आपकी बहन से इसके पहले भी कभी? ऐसी कोई चर्चा नहीं हुई, टू बी ऑनेस्ट, बट वी आर यंगस्टर्स, शी इज ऑफ माई एज, तो मैंने उसको बता दिया था तो वी अंडरस्टूड। तो एज मेल्स ऑफ द कंट्री यू फील दैट यू हैव अ वेरी बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन योर शोल्डर्स? मैम ऑफ कोर्स, एज अ ब्रदर, एज अ हस्बैंड, and we should play our own responsibilities towards women. Okay. Yes. अच्छा चलिए, अब कुछ महिलाओं से भी बात करते हैं। yes. आगे कुछ महिलाएं बैठी, मैं इनसे बात करूंगी। माइक पास करिए, आगे जो बैठी हैं, मैं बाकी लोगों के पास बाद में आऊंगी। यस, अपना नाम बताइए मैम। आई एम डॉक्टर डोरिस। अच्छा ओके, माई क्वेश्चन टू यू इज दैट एज यू जस्ट हर्ड द मेल्स, देर आर मेल्स हु वेरी कैंडिडली एक्सेप्टेड द फैक्ट दैट दे हैव नॉट स्पोकन अबाउट सच इशूज अर्लियर, लेकिन इतने सालों से जो भी प्रॉब्लम अपनी सोसाइटी में हो रही है उसका रीज़न क्या है? पहली तो सारी प्रॉब्लम्स तो फैमिली से ही शुरू होती हैं कि आपका हस्बैंड आपके साथ तैयार है इस बात पे बात करने के लिए नहीं, आपके इन लॉज आपके साथ इस चीज़ पर बात करने के लिए कितने रेडी हैं, ये प्रॉब्लम्स आप देखिए तो बहुत पेट्रियार्कल हैं, पेट्रियार्कल माइंडसेट का ये रिजल्ट है। तो आप क्या इस बात से इत्तेफाक रखती हैं और कैसे चीज़ें चेंज हो सकती हैं? हाँ, ये तो इत्तेफाक मैं रखती हूँ क्योंकि मुझे लगता है there is some hesitation in every male candidate in our country at least, right? You know, whether you take it, mostly it is among the illiterate classes. Mm-hmm. Now the literate classes have got some awareness, so I think they agree to some things and they
बैक अप द थिंग्स सो इट्स फाइन इट्स बेटर. ओके, आपके बगल में जो महिला बैठी है, आप कोई इंसिडेंट ऐसा शेयर करना चाहेंगे कि आपकी सास ने कभी आपको बोला हो? बहुत सारे मिथ्स हैं, आप रसोई में अंदर नहीं जा सकते, आप अचार नहीं छू सकते, आप हस्बैंड के साथ एक पलंग पर सो नहीं सकते, ऐसे बहुत सारे टैबूज हैं और मिथ्स भी हैं, तो प्लीज उसके बारे में कुछ बोलिए, बताइए. नमस्ते मैम, मैं गूंज से हूँ, मेरा नाम किरण है. अच्छा, मैं पहले हिचक था, अब मेरे घर में, मेरे ससुराल में, मेरे मायके में कोई हिचक नहीं है. अच्छा, मैंने नपकिन के बारे में बहुत दूर दूर तक बात की हूँ और दूसरे के भी मैं हिचक तोड़ी हूँ. अच्छा, वेरी गुड. हाँ, मैं चंपारण में गई तो एक लड़की. चंपारण के रहने वाले हो? नहीं. अच्छा, मैं दरभंगा के रहने वाली हूँ, मैं गुंज में हूँ. अच्छा, 13 साल हो गई मुझे गुंज में. लेकिन एक लड़की थी 12-13 साल की, लेकिन वो 2 घंटा तक मैं उससे बात करी, लेकिन वो बिल्कुल नहीं ये बात पर चर्चा की और रोने लग गई कि हमसे क्या मैम आप पूछ रहे हैं, हमारी माँ नहीं पूछी, मेरी दादी नहीं पूछी. मैं बोली वही चीज़ मैं पूछ रही हूँ कि जो कोई नहीं पूछा, मैं आज हिचक तोड़ रही हूँ. वो लास्ट में रोने लगी. मैं 3 दिन उससे बात की, फिर वो खुल के बात करने लग गई. ओके, चलिए माइक और दीजिए. और पीछे लोग हैं जिनके फैमिली में प्रॉब्लम्स हैं, आज भी आप फैमिली में फेस कर रहे हो ये प्रॉब्लम्स की आपकी सास, आपके हस्बैंड्स, आपके फैमिली मेम्बर्स इन सब्जेक्ट्स पे बात करना नहीं चाहते, क्या कुछ ऐसे दौर से आप गुजर रहे हो? जी मैडम, मेरा नाम सुशीला है, मैं भी गुंज से हूँ. हाँ, पर ऐसे होते हैं कि मेल के सामने आदमी जल्दी बात नहीं कर पाता है, ये बहुत जगह ऐसी होती है. लेकिन मैं तो ऐसे, हम लोग तो परिवार में अब इतने फ्रैंक हो गए हैं कि बात कर सकते हैं, और बच्चों को भी ये शिक्षा देती हूँ कि बच्चे बात करें. अगर बच्चे नहीं कर पाएंगे, हम लोग नहीं बच्चे से खुल के बात करें, तो बच्चे भी नहीं समझ पाएंगे. बेटा है? हाँ, मेरा बेटा. तो आप बेटे से आराम से शेयर करते हो? हाँ, कर. जब आपको मेंस्ट्रुअल साइकिल आता है तो आप उसको बता देते हो? हाँ, जैसे कुछ लाना होता है या फिर जैसे मेडिसिन भी मंगवानी होती है तो फिर बोल के मंगवा लेते हैं कि ऐसा ये चीज़ है इसे लेके आने के लिए, तो ले आता है बच्चा. ओके, आपके बगल में एक छोटी सी लड़की बैठी है, इसको माइक दीजिए. मैं इससे पूछूंगी, आपका नाम क्या है? मेघना. मेघना, अच्छा, कौन सी क्लास में पढ़ते हो? 9th में. अच्छा, आपके घर में आप आराम से बात कर लेते हो जब आपको पीरियड्स होते हैं या मेंस्ट्रुअल साइकिल आता है? हाँ, मम्मी से आराम से बात. पापा से? क्यों पापा से क्यों नहीं बात कर पाते हो? मम्मी से तो शेयर कर सकते हो, पापा से नहीं कर पाते. पर क्यों पापा से क्यों नहीं कह पाते हो? बोल नहीं पा सकते. बोल नहीं सकते हो? आपको शर्म आती है? हाँ. ओके ओके ओके, सो वील कम बैक टू द ऑडियंस अगेन. दिस ब्रिंग्स अस टू द लार्जर प्रॉब्लम ऑफ द सोसाइटी, व्हाट एक्चुअली द इंडियन सोसाइटी इज फेसिंग, एंड आई रियली डोंट नो हाउ मेनी इयर्स इट्स गोइंग टू टेक टू कॉम्बैट द रियल मेंस्ट्रुअल हाइजीन चैलेंज एज वेल. माई क्वेश्चन टू यू मानुषी नाउ इज दैट हाउ मेनी पीपल डू रियली थिंक, डू दे रियली रियलाइज दैट menstrual or the menstrual cycle is actually a natural phenomena, but it's been associated with so many cultural, religious and social barriers. So how do you make the people realize on the ground that look, this is a very natural phenomena which comes every month, it should be just treated very normally? How do you really convince the people then? The funny thing is that people know it's natural, people know it's going to happen to every girl, but people don't accept it. And well, I think, you know, people talk about patriarchy and everything, but I think it's how they're brought up. In the earlier days, it's quite understandable that people couldn't explain it with science or with facts, like why is menstruation happening? And when you'd see blood, you'd associate with the disease. Then there were certain practices that were there just because they didn't have the proper provision, they didn't have proper materials for menstrual hygiene. तो इसलिए लोगों ने कुछ प्रैक्टिसेस बनाई जो आगे जाके लोगों ने मिस इंटरप्रेट की. सो इट वाज, आपने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला, मेंस्ट्रुअल ब्लड की बात अभी मानुषी ने किया. आज मैं जानना चाहती हूँ जितने भी लोग ऑडियंस में बैठे हैं, आपके द्वारा भी एक माइंडसेट जाता है, आज कितने लोग ऐसे हैं जो ये बोलेंगे कि मेंस्ट्रुअल ब्लड इज अ डर्टी ब्लड? हाउ मेनी पीपल कैन यू जस्ट रेज योर हैंड्स? ऑल ऑफ देम. सो नो वन बिलीव्स दैट मेंस्ट्रुअल ब्लड इज डर्टी, राइट? ओ, सो आई गॉट अ फॉर्चुनेट सेट ऑफ ऑडियंस. Okay, but there is a feeling that people generally say that menstrual blood is a dirty blood and, you know, you should refrain from it. There is a kind of feeling. So how do you really eradicate this? How do you really wipe out a mindset like this? First is awareness. Anywhere, I think it's awareness. When you go and you educate people, you tell them the reason behind it, they should realize that not having periods is unhealthy. Right. Having periods is healthy. And the second thing is, when you're a child, when you're still understanding about your body,
if your parents, if your mother or whoever is the elder in your family would tell you, would tell the daughter that during her menarche, uska pehla mahina aaya hai, tab usse agar ye bola jaye ki aap ye nahi kar sakte, wo nahi, to her self-confidence is put down. Somewhere she's feeling limited. And now the brother will see that his sister is being treated differently. So he'll understand it's something unnatural. Right. Why can't she play with me? Why can't she be around me? I mean, there are practices jahan pe bolta hai ki ladko ke paas mat jana. So it's not patriarchy that men think it's wrong. It's just that men don't understand it. Yeah. And it's you have to make both boys and girls understand. And as a person, like I believe my school's motto was light to lighten. If you light a candle, you can light more candles through that. Right. And growing up, जैसे भी शायद मैं बच्ची थी मेरे को उस वक्त साइंस नहीं समझ आया पर मम्मा ने पापा ने अपने लैंग्वेज में समझाया देन आई ग्रू अप थोड़ा और अच्छे से समझाया आई अंडरस्टूड एट एवरी स्टेप व्हाट इट वाज राइट एंड सो डिड माय ब्रदर या यू मेड अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट यू नो इट्स द मेन हु डोंट अंडरस्टैंड बट देयर आर सो मेनी टाइम्स डॉक्टर भारती आपके में जो आर्टिकल्स और जो आपने काम किया है आपके डिजिटल बैंक के द्वारा उसके बारे में मैं पढ़ रही थी तो उसमें आपने बहुत सारी चीज़ों पे काम किया है जैसे मेंस्ट्रुअल किट की अवेलेबिलिटी सैनिटरी पैड्स की अवेलेबिलिटी बहुत सारे इश्यूज पे आपने काम किया एक और चीज़ जो आपने पॉपुलराइज की एंड दैट वाज द पीरियड लीव उसके बारे में थोड़ा सा बताइए क्योंकि लोगों को उसका कॉन्सेप्ट ही नहीं पता आप अगर आज ऑफिस जा रहे हो आप स्कूल जा रहे हो और आपको दर्द आ जाता है पीरियड्स की वजह से तो आप अपने बॉस को या आप अपनी टीचर को कैसे बोलोगे नॉर्मली लोग ये बोलते हैं आज मेरे पेट में दर्द है मुझे बुखार है और ये रीज़न है मैं छुट्टी ले रही हूँ तो आप लोगों को ये पीरियड लीव का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बताइए हमने कुछ डिमांड ज़रूर की है गवर्नमेंट की तरफ और पीरियड लीव के बारे में ज़्यादातर ऐसा हो जाता है कि हम हर स्कूल में जाते हैं तो मेंस्ट्रुअल हेल्थ किट देते हैं वहाँ पे मेंस्ट्रुअल जो अवेयरनेस है वो बढ़ाने के लिए हम वहाँ पे एटीएम मशीन्स भी लगाते हैं सैनिटरी वेंडिंग के और डिस्पोजेबल मशीन्स भी लगाते हैं तो वहाँ पे 23% ड्रॉप आउट है हमारे यहाँ पर इंडिया में कि लड़कियाँ जाती नहीं हैं जब उनको ये प्रॉब्लम होता है तो जाती नहीं हैं लेकिन हमारे शहर में भी मतलब कोई भी दिल्ली हो मुंबई हो ये शहर में कभी भी लड़की नहीं जाती है तो ऐसा कभी भी मेडिकल सर्टिफिकेट पे लिखा नहीं जाता है कि उसको पीरियड मतलब प्रॉब्लम हुआ है कुछ उसका दुख रहा है पेट में दर्द है पीरियड लीव चाहिए नहीं 75% हमारे यहाँ कंपलसरी है लेकिन हम माँ बाप ही नहीं लिखते हैं Right. और डॉक्टर्स भी नहीं सजेस्ट करते और इसलिए 75% नहीं लिखते हैं हाँ नहीं लिखते हैं और यहाँ पे भी नहीं समझते यहाँ इस ऑडियंस में आज कितनी मदर्स होंगी आप लिख के भेजते हो कभी बच्चों की डायरी में कि आज मेरी डॉटर को पीरियड्स हुए इसलिए वो स्कूल नहीं आ सकेगी कभी नहीं लिखा So see, this is where I think the change is needed. For little concepts can really make the change in the society. For example, the concept of a period leave. It is for the offices to understand. It is for the schools to understand. But another issue, apart from the taboos, Meenakshi, is the fact that pads are not accessible to women. It's about 70% of the women population in India doesn't have access to sanitary pads. Now, what are the kind of changes which you see and feel that at the policy level, the government can really make a difference? See, I think we need to understand menstruation, in, like I was saying initially also, we need to understand menstruation in the larger context. And if you see the realities of what women like us in the cities have, I'll give you a small example. You touched upon the fact that when you go and buy a pad from a chemist, now how many of us educated, middle class or upper middle class women actually ask about what that pad is? Is it, does it have chemicals? Is it good for my health? It is the most intimate product. Right. And yet we don't ask those questions because we do not connect that with our health. I think the issue is as long as we keep looking at it as a, you know, like a soap or a face cream or anything like that. Right. But to understand it, it's very closely associated with our health. So it needs to be treated like a medicine or maybe a medical device as is used in US. So the issue of menstruation, the whole biological process of menstruation needs to be looked at as something connected to a woman's health. Right. The moment you do that, you take away the shame. Right. You take away, then it can be opened up. We've just launched a huge nationwide program called Raise Your Hand, where we are saying let every household everywhere talk about it, right. Because it is to do with women's health in each household. Right. जिन घरों में बात नहीं हो पा रही है, जो हाँ आप कह रहे हैं आदमी नहीं बात कर रहे, महिलाएं नहीं. The moment you say that it is to do with the health of your mother, your sister, your daughter, then it changes the entire context of that conversation. So that's a reality in the cities, but in the villages where women do not even have a pad, where they
struggle even for a piece of cloth. It's really surprising and how you change this mindset, because there are layers and layers and layers which are hidden. Now, for example, you just mentioned that when you go to a chemist shop and you buy, आप में से कितने लोग होंगे जो आज सैनिटरी पैड खरीदने जाते होंगे, वो केमिस्ट वाला आपको एक ब्लैक पॉलिथीन बैग में वो आपको विस्पर का पैकेट या स्टेफ्री का पैकेट वो देगा, और आप में से कुछ लोग हैं जो कभी कहेंगे कि नहीं मुझे ये ब्लैक पैकेट में नहीं चाहिए, आप मुझे ऐसी खुला दे दो. दैट्स क्वाइट ब्रेव. ओके, एनीबडी एल्स? ओके, यू वांट टू टॉक अबाउट इट? यस, गिव द माइक प्लीज, इंट्रोड्यूस योरसेल्फ एंड गो अहेड. So I think I believe that's one key change. I think we have to make pads visible somehow, that this thing exists. Okay. I think the way we treat it, and my thing is that, so when I was growing up in school, I couldn't go for, I remember that I had to miss a sports thing because I was having pain, period pain. And then one of the guys, because it was a mixed class, he asked me, oh, you're having your periods now? I mean, or I don't know what was the word he used, but something like that. And I said, yes. And I remember after that, I would face giggles and smirks and, they would look at me and so on, because somehow it was like, because I did not know, I just said yes. So it was like, this thing does not exist and we have found out this little secret that this is. So this is the kind of thing, I think people think it doesn't exist, or somehow they would like to believe it doesn't exist. Right. So at least the women, I think, should buy it openly. We should talk about it openly. I make sure that it's a, it's like a transparent thing so that I can walk around with it. Right. And if it's a supermarket, I make sure I put it like out in the open. So that also I've seen women buy it like hidden under some bananas or something. Right. So it's not visible. So visibility is one thing. That's an important point you've made. Yeah. The movie Padman, which got released, casting Akshay Kumar, online, everywhere it made waves. And it was a huge buzz on social media regarding sanitary pads and all the film stars, including one star like Manashi Chiller, she popularized sanitary napkins. And but apart from this online portrayal of pads, what else do you really think needs to be done at your level, at the level of a common man? Of course, one thing is that you need to talk about it. You need to carry it not in black bags, but openly. Any other initiative which you think at your level you can take? Anybody wants to talk about it? मैं एजुकेशन सिस्टम से ये रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि हेल्थ एजुकेशन के नाम पर खो खो और पीटी ना करा के हेल्थ एजुकेशन को ही प्रमोट किया जाए. एनाटॉमिकल एंड फिजियोलॉजिकल चेंजेस जो गर्ल्स एंड बॉयज़ में होते हैं, उसके लिए प्रॉपर हेल्थ एजुकेटर होने चाहिए स्कूल्स में, सो दैट दे कैन अंडरस्टैंड ईजिली वॉट एवर चेंजेस एट ग्रोइंग स्टेज अकरिंग इन द स्टूडेंट्स, so that they can easily spread the awareness in between both of us. Okay, so health education ek zariya hai jiske through aap soch rahe ho ki wo change aa sakta hai. Shuruaat se hum shuru kar sakte hain schoolon mein awareness ke liye, kyunki usi stage pe hum girls mein bhi as well as boys mein bhi hum awareness dal sakte hain. Ek hi chhat ke niche ek hi classroom mein baith ke jab hum dono sexes ko padhate hain ki women mein girls mein kya changes hote hain at growing stage aur boys mein kya changes hote hain, तो गर्ल्स बॉयज़ की और बॉयज़ गर्ल्स की प्रॉब्लम्स को भी समझेंगे. और ये कोई प्रॉब्लम नहीं, इट्स नॉर्मल फिजियोलॉजिकल चेंज एट स्टेज ऑफ लाइफ, सो दैट ये ज़रूरी है कि हेल्थ एजुकेशन. राइट, सो हेल्थ एजुकेशन ऑफ कोर्स इज़ वन इम्पॉर्टेंट इनिशिएटिव एंड दैट हैज़ ऑलरेडी स्टार्टेड. इन फैक्ट हेल्थ एजुकेशन लोगों को मिल रही है, बट स्कूलों में अभी भी हेल्थ एजुकेशन के नाम पे हेल्थ एजुकेटर्स नहीं हैं. Okay. सिर्फ टीचर्स हैं, वो भी पीटी टीचर्स हैं जो सिर्फ खेल पे ध्यान दे रहे हैं. ओके, okay. तो हेल्थ एजुकेशन तो ज्यादा कंसेप्चुअल है, एनाटॉमिकल एंड फिजियोलॉजिकल चेंजेस. ओके ओके, नाउ व्हेन दिस हेल्थ इशू गेट्स इंटरट्वाइंड विद रिलीजियस इशूज, नाउ भारती जी आपसे पूछूंगी, आप मंदिर में जाते हैं, मंदिर में सामने एक बोर्ड होता है कि मेंस्ट्रुएशन अगर हो रहा है आपको तो आप उस मंदिर में एंट्री नहीं कर सकते. ये महाराष्ट्र ही नहीं, बहुत सारे पूरा एक ओवरऑल इंडियन फिनोमेना है ये कि मंदिरों में आप मूर्ति नहीं छू सकते भगवान की, आप मंदिरों में आप अंदर नहीं जा सकते. ये जो एक, और अगर महिला ये हिम्मत करके करती भी है तो उसके घर वाले उसको सुनाते हैं कि भाई ये तो रिबेल हो गई, इसके ऊपर भूत चढ़ गया, ऐसी कुछ बातें आती हैं सामने, तो इस चीज को आप कैसे तोड़ोगे और क्या ये तोड़ना इतना आसान होगा? क्योंकि मैंने तो अच्छी फैमिलीज में, एजुकेटेड फैमिलीज में देखा है कि भाई थोड़ा सा बच जाओ पूजा रूम से जाने से. ये बातें इतनी बहुत आगे हो चुकी है कि आप इसके ऊपर कितने भी चर्चा करो, मुझे लगता है और कितने साल लगेंगे इसको चेंज होने के लिए. अभी हमारी जनरेशन है और चेंज हो रही है, हमारे आगे वाली जनरेशन शायद इसके ऊपर विश्वास नहीं करेगी, लेकिन आज भी
सभी समाज में, आप केवल मंदिर की बात मत करो, सभी समाज में अभी हम लोग गुरुद्वारा और मस्जिद में भी सब जगह, सब जगह, कोई भी ऐसी जगह नहीं है कि जहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ पुरुष और स्त्री, ये दो वर्ग हो जाते हैं, जहाँ पे फिर मेंस्ट्रुअल है, हाँ तो ये शुरू हो जाता है। जैसे आप नल को भी हाथ नहीं लगा सकते, बोलते पाइप में से पानी आता है तो उसको ये हो जाएगा, मतलब बातें इतनी बड़ी बड़ी करते हैं कि हम उनके साथ डिस्कस करेंगे तो हमें ऐसा लगता है कि हम क्या कर रहे हैं 21वीं सदी में भी। लेकिन हम जब स्कूलों में जाते हैं तो वहाँ पर हमें जाते हैं, समझो प्रिंसिपल है वो पुरुष है, तो बोलते ये हमारा काम नहीं है, आप अपना क्या लेक्चर देना है दे दीजिए, लगवा दीजिए, आप पैड बांटने बांट दीजिए, हमारा विषय नहीं है, बाहर निकलते। मैं बोलती हूँ बैठो आप यहाँ पे, आप बैठिए, आपको ही चेंज करना बहुत ज़रूरी है, तो ये स्कूल के बच्चे चेंज हो जाएंगे। मतलब ये सब बातें जो है हमें ग्रास रूट पर काम करते करते बहुत दिखाई देती है। अभी बीच में आप उनसे बात कर रहे थे कि डर्टी ब्लड के बारे में, मैं आपको पूछती हूँ कि हमारे यहाँ इतनी सारी एडवर्टाइजमेंट आती है, कोई भी कंपनी की एडवर्टाइजमेंट सैनिटरी पैड की, मुझे बताइए कौन सा पैड एडवर्टाइजमेंट के दौरान रेड ब्लड दिखाता है, मुझे बताइए, उनको सही में अवार्ड दे दीजिए आप। सैनिटरी पैड के ऊपर ब्लू ब्लड दिखाते हैं, दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन भारती जी। और ये भी हमारी डिमांड है कि आप जो है वो नेचुरल एक्सेप्ट कीजिए और दिखाइए ना, राइट। फिर मानुषी, द काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स व्हिच डॉक्टर लाविकर जस्ट पुट इन, you also must be facing a lot of things when you go down and interact, and now you have a star value, so your word counts a lot. So how are you really going to, I mean, would you like to talk about certain incidents which you faced, maybe the ones like Dr. Lavikar has just spoken about? Well, there was this one certain Gurukul that we went to, which is, I wouldn't, of course, want to name it, but I went there when I wasn't Miss World. I had just won Miss India and I was very excited because for the first time I got that stardom and there were a lot of people who wanted to associate with me, which wasn't the case when I was not Miss India. And at that time, I went to this particular Gurukul, which is for females, and they call themselves as a very holy group of people who are, they have a lot of pride in the fact that they are educating girls. And it's actually ironical that when I went and I started speaking, so उन्होंने मुझे बोला आप मेरी बेटी जैसे हैं, आप आइए आप बात करिए बच्चों से सब कुछ. When they realized what was happening, I was called to a corner and they said that आप हमारी बेटी की तरह आइए पर हमें ये सब अच्छा नहीं लगता. And it was ironical that it's about women education and why can't I educate women on this? So that was one particular incident that I distinctly remember. Of course, after winning Miss World with a whole team with you, and I understood, how to approach later on. But this one incident, I was very upset at that point of time because I felt that... You felt that a lot of work needs to be done in this field. A lot of work. Yeah. Meenakshi, I'll come to you on this particular aspect. And it's not about the Indian culture. It's across many cultures in the world that, there are certain taboos which have been attached and associated with the menstrual cycle. But when you talk about things like, bringing about the change on the ground and talking to people directly about it, say, for example, Dr. Bharti just mentioned about the fact that, how it's so difficult. You have to really pull down a male and say that, look, aap aaj baitho aur is pe baat karo. Ye change... किस लेवल पे कहाँ पे शुरू होगा? बिकॉज जहाँ तक पॉलिसी इनिशिएटिव्स का सवाल है या पॉलिटिकल इनिशिएटिव का सवाल है, हमारे देश में ही देख लीजिए बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जिन्होंने कभी मेंस्ट्रुअल हाइजीन को मैनिफेस्टो में रखा ही नहीं था, लेकिन अभी पिछले 5 सालों से कुछ चेंज नज़र आ रहा है कि एटलीस्ट पार्टीज हैव स्टार्टेड पुटिंग द मेंस्ट्रुअल साइकिल एज पार्ट ऑफ द मैनिफेस्टो. सो इज दिस अ बिगिनिंग वेयर यू फील दैट सम चेंज इज पॉसिबल एंड फ्रॉम हियर वेयर डू वी गो फॉरवर्ड टू? See, I think this is a very critical juncture, actually. I think because we've been working on this issue when there was no buzz around it, really 10 years ago, when we started to understand this issue, jo abhi taboos ki baat ho rahi hai, we really researched and we were talking to women all across the villages of India. And there were like about 20-25 different taboos
right from ki mandir nahi jana is like the most common one which you see in the cities also, but beach ko haath nahi lagana hai, bacche ko haath nahi lagana hai, fasal ko haath nahi lagana hai, there are n number of things that women were facing, and that's why initially when I mentioned it has to do with the dignity of a woman, right? Because from the age of 12 years till the age of 50, when the whole cycle of menstruation happens for a woman, if she is told every month after month that you are dirty, that you are not clean, that your menstrual blood is bad, aap apavitra hai, ye hai, wo hai, so what does it do to her, to her sense of self, right? Her sense of dignity, and also that she is not able to talk about it to anyone. So that is where the situation we've seen, and we've seen stories where a woman had used a blouse which had a hook inside, right? And she died of tetanus. And no one knew that it was that kind of reality for her. So those are the realities of women in the far-flung villages. Right. I think the change will happen only when all of us get involved. Absolutely. In fact, the first change, visible change, if you could say, let's inform the viewers that the sanitary napkins were introduced in India about 4 decades ago, and then the entire buzz started was almost started by the Padman of India, who is Arunachalam. Murugadatham, we had a, yeah, and he's just sent an email to us because we had invited him for the show, but he was unwell. And I'll just try to read out to the viewers what he has written to us, that he is unwell. Because of this, he is not able to join on the program. He's really sorry, but next time he will make his word and be present for Rajya Sabha Television. So I just want to inform all of you that he was supposed to be here, but because of the fact that he was unwell, he was not able to join us on the program. But apart from Murugan, the kind of work which he has done, of course, the movie Padman was a pathbreaker. Never ever before have we seen Bollywood talking about topics like these. But at your level, despite all the policy initiatives, ya jo bhi cheezein, jo bhi changes abhi sarkar lane ki koshish kar rahi hai, aapko nahi lagta ki aapke parivar mein hi kahin na kahin wo problem abhi bhi hai? Jitni bhi aap baatein kar lo, jitni bhi policy changes lekar aao, lekin problem kahin na kahin patriarchy aur parivar se hi judi hui hai. कोई इस पे बात करना चाहे? इंट्रोड्यूस योरसेल्फ. मैं, मेरा नाम मैगडलिन मैरिन है. मैं ऑल इंडिया वुमेन कॉन्फ्रेंस एनजीओ से हूँ. ओके. और शेल्टर होम है हमारा बापनू घर. मैं आपको बताना चाहूँगी, जैसे डॉक्टर भाती से अभी आप बात कर रहे थे, तो मेरे ही परिवार के अंदर में ही, जब माना मैं क्रिश्चियन हूँ, तो चर्च में हम लोग एक बार थे, तो रीडिंग के लिए मुझे बोला गया, तो उस टाइम पर पीरियड आया हुआ था, तो सिस्टर को मैंने बोला, नहीं सिस्टर मैं नहीं करूँगी. तो बोला, क्यों नहीं, मेरा पीरियड आ रहा है. तो ये तो गॉड गिफ्ट है, क्या हो गया, आप चलो आप रीडिंग करो. तो उस वक्त मेरे बच्चे भी छोटे थे और मैंने रीड किया, रीडिंग की करी. उसके बाद से मुझे लगा कि मुझे, मैं चेंज हुई हूँ तो मुझे औरों को भी चेंज करना है. तो मैं बराबर बोलती रही कि गॉड गिफ्ट है, आपको ये नहीं कि बाइबल नहीं छूना, गीता को नहीं पढ़ना, इसको नहीं पढ़ना, आप सब कुछ करो, क्योंकि सबके साथ मैं मिलती जुलती रही. फिर मेरा बहू आई घर के अंदर, तो बहू भी एक बार यही, तो हम लोग जब प्रेयर करते हैं मिलके, तो बहू ने बोला, मैम मामा आज मैं नहीं करूँगी, क्या हुआ, पीरियड आ गया. मैंने कहा, कोई बात नहीं बेटा, आप उठाओ बाइबल, प्रेयर करो, हम लोग साथ करेंगे, मैं खुद करती हूँ. तो मैंने काफ़ी चेंज किया परिवार के साथ साथ, मैंने फिर बाहर निकल कर और लोगों को भी चेंज किया. एक्सेलेंट, एक्सेलेंट. और भी कोई कुछ इंसिडेंट्स के बारे में बात करना चाहेगा? हाँ, वो उनको माइक दीजिए प्लीज़. जो प्रॉब्लम्स आप फेस करते हो, yes. किस तरीके के टैबूज हैं, मिथ्स हैं, आपके परिवार में क्या फेस करते हो, वो सुनना चाहेंगे. मैम, मेरा और नाम, कैसे आप चेंज लेकर आ रहे हो? मेरा नाम अंजू है. ये 12 या 13 साल पहले की बात है. उस टाइम मेरी सगाई हुई थी, तो मैं हिमाचल की हूँ. मेरी मदर इन लॉ यहीं दिल्ली में ही रहती थी शुरू से ही. ये हिमाचल आए थे सगाई के बाद, तो इन्होंने कहा हम मंदिर जाएंगे. तो मैंने कहा ठीक है मम्मी, चल पड़ेंगे. तो मैंने कहा मेरे तो पीरियड आ गए, तो मैं नहीं जा सकती. तो मम्मी ने कहा नहीं, ऐसे कुछ नहीं होता, और तुम आओ, ऐसा कुछ नहीं है, पीरियड आ गए, कोई बात नहीं, चलिए, यू आर लकी. या मैम, तो कुछ नहीं होता, तुम आ जाओ. लेकिन मेरा मन अंदर से पता नहीं क्यों मना कर रहा था कि नहीं, मुझे नहीं जाना है. मैं मम्मी को फोर्स करती रही कि नहीं मम्मी, मैं नहीं आ सकती, आप लोग जाइए. तो मम्मी ने मुझे ज़बरदस्ती फोर्स करके बुलाया कि नहीं, ऐसे कुछ नहीं होता, तुम आओ हमारे साथ. और मैम, मैं अच्छे से गई, अच्छी तरह से अपने पूजा पाठ की मंदिर में जाके, और आज मेरी शादी को 12 साल हो चुके हैं. मुझे कोई भूत प्रेत, कोई चुड़ैल, कोई नहीं जिताया. मैं अच्छी भली आपके सामने जीता जागता उदाहरण बैठी हूँ. और आज मेरे 2 बच्चे हैं, एक बेटा है और एक बेटी है.
आज मुझे लग रहा है कि बिहार में हमारे ऑडियंस में किसी मंदिर के एक पंडित को भी होना चाहिए था जो आपकी इस बात का खंडन करता, नहीं बेटा तुम मंदिर में नहीं आ सकते हो। मैम देखो, ये मेरी सास ने मेरे घर से, हमारे घर से अच्छी शुरुआत हुई है और मेरी सास आज भी इन बातों को नहीं मानती है। चलिए, तो कहीं ना कहीं चेंज नजर आ रहा है। मैं और भी चाहूंगी कि लोग, जैसे एक इंसिडेंट आपने बताया, कुछ ऐसे आपने प्रॉब्लम्स फेस की, आपके मन में एक हिचक थी और कैसे वो बदलाव आप लेकर आ रहे हो, उसके बारे में मैं चाहूंगी और लोग बात करें। मेंटली एंड सोशली थोड़ा सा जिक्र किया, लेकिन जो लोग फिजिकली, जो लड़कियां फिजिकली चैलेंज्ड हैं उनके बारे में भी आप एक बार सुनिए। प्रवीण यहाँ पे है, शी इज ब्लाइंड। ऑफ कोर्स, गिव हर द माइक। यस, हाँ बताइए जी। मेरा जी, मेरा नाम परवीन है और मैं रांची झारखंड से हूँ। तो मैं ये बताना चाहूँगी कि मेरे घर पे ये बिल्कुल ऐसा होता था कि मम्मा इस बारे में बात नहीं करने देती थी कि अरे पापा अरे चुप हो जाओ, अरे भैया अरे चुप हो जाओ। तो उस समय तक तो मैं कुछ भी नहीं बोलती थी, मम्मा का ही बात मानती थी। लेकिन अब वो, अभी ऐसी कंडीशन आ रखी है कि मैं बिल्कुल विरोध करती हूँ मम्मी का, कि मम्मी अगर वो भैया नहीं जानेंगे तो मेरी हेल्प नहीं कर पाएंगे, अगर पापा नहीं जानेंगे तो वो मेरी हेल्प नहीं कर पाएंगे। तो इस मैटर में मैं बहुत खुलकर बात करती हूँ, और मैं अगर पेट्स की बात है तो मैं अपने छोटे भाई से ही मंगाती हूँ। ओके, ये तो बहुत अच्छी बात है। और प्रवीण, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि आपकी ये जो आप आंखों से देख नहीं पाती हैं, आप दिव्य शक्ति आपको प्राप्त है, आप दिव्यांगों की कैटेगरी में आती हैं, लेकिन आप मुझे ये बताइए कि आपके लिए टू कॉम्बैट यू नो द रोड ब्लॉक्स एंड ऑल्सो द फिजिकल कंडीशंस विच आर एसोसिएटेड विद मेंस्ट्रुअल साइकिल, आपके लिए कितना डिफिकल्ट होता है इसको हैंडल करना, या आपके लिए वो प्रॉब्लम नहीं है, आप बिल्कुल नॉर्मल फील करते हो ऐसे दिनों में? नहीं, मैं बिल्कुल नॉर्मल फील करती हूँ और मैं पैड्स को यूज करती हूँ और मैं मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है। ओके, दैट्स वंडरफुल। यू हैव ऑलरेडी सेट एन एग्जाम्पल फॉर अदर्स टू फॉलो। मैं चाहूँगी और लोग भी इस पर बात करें। Pass on the mic, please. Introduce yourself and hold the mic very close. Yes. Okay. Hi, it's Kaushiki. Actually, मैंने अपनी puberty when I was in standard 9 तब hit करा था. And it was like it was evening 7 PM. I told my mother I think I'm in periods. I have periods. So मेरी मामा ने बोला था अच्छा it's okay. So use clothes. I said why? Why not pads? She said हमारे पास अभी है नहीं तो use clothes. I went against it. I was like, no, मेरे को pads चाहिए because I've never used it since I haven't used pad also. But still, I told her नहीं, मेरे को pads. और periods आने के पहले आपको पता था कि when periods are there, you need to use sanitary napkins. Actually, you knew about it. Yes. तो मैंने अपनी मामा को बोला कि call dad, पापा को बताओ और उनसे मंगवाओ. तो she was like, are you serious? Are you kidding me? No, it's not possible. How come? I was like, तो फिर मैं कपड़ा नहीं use करने वाली, तुम जो करना है कर लो. तो फिर उसने पापा को कॉल करा, पापा को बोला ठीक है. पहले तो पापा को समझ में नहीं आया कि बोल क्या रही है. फिर पापा को बोला गया कि पैड्स लेकर आना है. तो फिर मेरे पापा लेकर आए एंड ही वॉज लाइक क्या हुआ बताओ मुझे. तो उन्होंने बोला कि कौशिकी को पीरियड्स आ गया है. तो पापा ने बोला इट्स ओके. एंड नाउ क्या रिएक्शन था तुम्हारे फादर का? फिर उस समय तो ही वॉज वेरी नॉर्मल, बहुत ज़्यादा नॉर्मल थे. लाइक हाँ ठीक है, इट्स समथिंग नेचुरल, आई थिंक सो, बिकॉज उन्होंने मेरे से आके बात भी नहीं करा था उसके बाद. बट नाउ इज़ द सिचुएशन, अभी मैं अपने भाई को भी बोल देती हूँ गो एंड ब्रिंग पैड्स फॉर मी, अभी मैं अपने पापा को भी बोल देती हूँ, मैं खुद भी जाती हूँ एंड इट्स लाइक मैं खुद से पैकेट लेकर आती हूँ. अगर मेरे को कोई ब्लाइंड लाइक ब्लैक फोल्ड करके देता है, लाइक क्यों भाई क्यों, मैं लेके चली जाऊँगी, इट्स ओके. ओके, मैं और ये आपसे बात करना चाहूँगी. आप अभी तक कुछ बोल नहीं पाए हैं और मैं चाहूँगी और मेल्स भी इसके बारे में बात करें. सिर्फ ये नहीं कि हाँ वो हेजिटेशन अब ख़त्म हो रही है, लेकिन जिस तरीके की प्रॉब्लम्स आप पहले फेस करते थे और क्या पहले होता था और अब कैसे चेंज आया उसके बारे में बताइए. नहीं देखिए, मैं खुद इस मामले में, मेरा नाम योगी राज है, मुंबई से हूँ. मैं खुद इस मामले में बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हूँ कि इस मामले में एक तो आपको टैबू चूज़ करना है या मेरी वाइफ है, मेरी मम्मी है, मेरी सिस्टर, उनकी हेल्थ चूज़ करना है. ओके, तो मैंने हेल्थ चूज़ करने के लिए प्रायोरिटी देता हूँ, क्योंकि अगर हम इसके ऊपर बात नहीं करेंगे तो घर में भी बात नहीं होगी, या फिर एज अ मेल कैंडिडेट हमको इसके ऊपर बात करना, मेरे ख्याल से ये ज़रूरी बात है. टैबू को टैबू ख़त्म करने के लिए बहुत ज़रूरी बात है आज की तारीख में. ओके ओके ओके. मीनाक्षी, वुड लाइक टू अंडरस्टैंड फ्रॉम यू दैट द सोशल मीडिया एंड द मॉडर्न डे टेक्नोलॉजी दैट ऑफ कोर्स हैज़ प्लेड अ वेरी बिग रोल इन ब्रेकिंग दीज बैरियर्स, द सोशल कल्चरल एंड ऑल्सो इकोनॉमिक बैरियर्स टू अ लार्ज एक्सटेंट. हाउ डू यू सी द रोल ऑफ मीडिया एंड द सोशल मीडिया इन दिस एंटायर फिनोमेना?
See, in our work, I can tell you from my own personal experience and from the work that we've been doing, it is entirely that we work among the masses in the cities and in the villages. And the way we do it is that you asked me about why is it called not just a piece of cloth, the initiative that we have on menstrual hygiene. It's because we realized that in the villages, women were struggling even for a piece of cloth. You can understand if a woman does not have more than two or three saris. आप पूछें किसी से कितनी साड़ी है आपके पास. इफ शी टेल्स यू दैट शी हैज टू थ्री साड़ीज, इट्स अ नो ब्रेनर दैट शी डजंट हैव इनफ क्लॉथ टू डील विद दिस. सो देन वी रियलाइज दैट इन द सिटीज पीपल आर डिस्कार्डिंग अ लॉट ऑफ क्लॉथ, एंड सो वी टुक आउट वी टेक आउट वी स्पीक टू द पीपल इन द सिटीज एंड वी आस्क देम फॉर देयर क्लॉथ, कॉटन क्लॉथ, एंड वी टर्न इट इनटू क्लॉथ मैट्स, एंड दैट गोज टू द विलेजेस ऑफ इंडिया टू द वुमेन. सो इट्स लाइक अ ब्रिज दैट वी ट्राई टू बिल्ड फ्रॉम द सिटीज टू द विलेजेस basis the social media interaction that we do. Okay. So we get people in the cities to be more aware about this issue, do something. It's not just to be enough to be aware, like I was saying, let's get involved in doing something. Absolutely. If it is an issue that is being felt in the cities and villages, let's get involved and try and solve it. Manoj, I believe you are also a part of some NGO like Shakti or Project Shakti. What is it all about? Is it also dealing with easy availability of sanitary napkins? What is the exact thing you're doing? So according to whatever resources, whatever knowledge I had, I did that. So before Miss World getting involved, I tied up with the local manufacturer of sanitary pads, and we started a new line called Pari, which means angel. Okay. And so they made it available at low cost. We also tied up with Walmart India, and I said I'll endorse it as a face. And we will get these available at, we went across three states in North India. So there were more than 20 village communities where we would go, we'd educate the women, and we'd create women entrepreneurs so that they can go and source these pads from Walmart and then sell them in the villages with a small profit to themselves as well. But that was a very short-term approach that we had. Now, after winning Miss World, we have tied up with Akar Innovations, who had a new idea for biodegradable and compostable sanitary pads. Okay. And it is something which is also eco-friendly. It can be turned into manure. And we have been traveling, apart from spreading awareness, we have also been providing these machines where the women from the community, it takes maximum 3 to 5 months of training that they need. They do not need any qualifications or any particular training. Okay. And they can operate these machines, create sanitary pads from things like Icornia, like pine wood pulp, which is available, okay, easily available. And the economy, the pads that they sell, the economy is plowed back into the same community. Okay. So this is one new venture that we have. In fact, tomorrow I'm starting a travel across India, my second tour, on this particular thing. Okay, cool. Dr. Bharti, ab hume ab program jaldi se khatam bhi karna hai. To sirf ye program ek mehaz program na ban jaye, aur sirf hum isliye kar rahe hain kyunki ग्लोबल मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे है. तो अगर इसके बियॉन्ड जाके अगर हम कोई मैसेज देना चाहें आज इन सारे लोगों को जो आज हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं और बहुत सारे दर्शक जो इस प्रोग्राम के साथ जुड़ रहे हैं, आज उनको क्या कहना चाहेंगी? इसके बाद मैं आप दोनों के पास आऊँगी. बहुत सारे बातें कहना भी बाकी है, लेकिन दो तीन बातें मैं ज़रूर कहूँगी. एक तो प्रधानमंत्री हमारे मोदी जी, उनका मैं अभिनंदन करूँगी कि 2015 में उन्होंने मेंस्ट्रुअल हाइजीन जो गाइडलाइंस है वो स्वच्छ भारत अभियान के अंदर उन्होंने इंक्लूड कर दिया. ये बहुत बड़ी चीज़ हमारे लिए हो गई है. उसके आगे बहुत सारी चीज़ें, अभी जो सैनिटरी पैड, मेंस्ट्रुअल हाइजीन, ये सारी बातें आगे आ रही है. दूसरी बात यह है कि हम लोग सैनिटरी पैड जब भी बांटते हैं या कुछ अवेयरनेस करने जाते हैं, तो जब गोलियां होती है, जैसे हमें अभी हमारी बात हो रही थी कि हमें अभी पूजा है हमारे घर पे, गणपति है हमारे घर पे, कुछ और है, तो हम गोलियां लेते हैं ताकि हमारे पीरियड आगे चले जाए और हम पूजा कर सकें. लेकिन ये कोई नहीं सोचता है कि उस गोलियों की वजह से साइड इफ़ेक्ट क्या होता है. आज तक इसके बारे में किसी एजुकेटेड फैमिली के घरों में, मैंने सबके घर में, आप एजुकेटेड या कोई बहुत रिच फैमिली हो, इनको इसमें लाइए मत, सब सेम होते हैं. ये जो संस्कार है ये बहुत पुराने आए हुए हैं, और इसको जो टैबो है उसको तोड़ना है, तो हमें अपनों से शुरुआत करनी चाहिए. बिल्कुल. जब स्कूल के टीचर से बात करेंगे, स्कूल के हेडमास्टर से बात करेंगे, सास करेगी, माँ करेगी, तभी ये बातें आगे जाएगी. तो अच्छा, ये बात होना बहुत ज़रूरी है जी. मीनाक्षी, सो हाउ डू यू रियली सी द चेंज अनफोल्डिंग? सम ऑफ इट हैज ऑलरेडी बिगन, बट लॉट स्टिल नीड्स टू बी डन.
No, we've come a long way, I think. But I think I would say that the one message which all of us, we need to understand that this is not a women's issue. This is a human issue. Right. And I think if we want to address this issue, we have to understand that this is to do with a woman's health and her dignity. Right. If you're going to treat a woman as an equal, as a human being, then you need to treat this as a part of her life. Of course. And you need to pay attention to it as a normal. I'm not saying, you know, too high or too less, but as a normal. And I think as long as we people understand that our realities of here in the cities and the realities of women in the villages is different. And when we reach out pads to the villages, the pads that you get in the market today in the cities, there is a huge issue of also menstrual waste. Right. That we need to make sure that it doesn't become a bigger problem. Absolutely. In the villages as we take them. But don't you think that this issue is secondary? Because first, in the first go, we talk about the sanitary pad penetration, which of course in India is so low as compared to other countries like Indonesia, China. India is actually nowhere. So I think that's what I'm saying. So that's why I earlier also said it's a very critical juncture we are at. Right. So in terms of trying to solve one problem, we should not be creating another problem. So absolutely. We are at a very decisive moment that people are becoming aware. We are having these conversations. We are having a program like this, which I think many years ago, many people would not have been able to think. Absolutely. So that's a huge step forward. But when we are taking these thoughts and aspects, we need to consider that it does not become a conversation only about pads. Absolutely. It becomes a conversation about a woman's health, and it becomes a conversation about what are we therefore reaching to places. Right. Tripti, what would you like to say? Your closing comments before I just take one quick comment from the audience and I close the show. सिर्फ इतना लगता है कि जो हमारा लापरवाही, बेपरवाही और शायद बेरुखी का जो रवैया हमारा अब तक रहा है इस इशू के प्रति, उसको पहली बात तो एड्रेस करने की ज़रूरत है. और दूसरी बात, जो जब ये बच्ची बोल रही थी कि नाइन्थ में मैं पढ़ती हूँ और ये बच्चे बोल रहे थे, तो अभी कुछ दिन पहले मैंने सरकारी स्कूलों के टीचर्स से और प्रिंसिपल से मेरी बात हुई और मैंने उनसे पूछा कि आपके करिकुलम में जब आप पढ़ाते हैं तो किस तरह से इस इशू को डील करते हैं आप लोग. और सरप्राइजिंगली यू नो एवरीबडी, बहुत सारे प्रिंसिपल से और कुछ बीच में कॉन्वर्सेशंस हुए थे उनसे, तो बहुत मज़ेदार बात यह है कि एक प्रिंसिपल ने मुझे, स्कूल सरकारी स्कूल के प्रिंसिपल ने बोला कि हाँ मैम, करिकुलम में नाइन्थ में है तो सही, अब उसमें क्या पढ़ाते हैं ये पता नहीं है मुझे. तो पॉलिसीज देखिए बनती हैं, लेकिन ज़मीन पर कितनी उतरती हैं उसके लिए सबसे जो अहम बात जो मुझे लगता है कि बहुत ज़रूरी है वो बात करना, कि जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, चाहे घर में माँ से लेकर शुरू हो और जो फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं जो कि पॉलिसीज़ को आगे पहुंचाने का और समाज में जागृति लाने का काम करते हैं, या एनजीओज़ हों या सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हों जो इनोवेशंस कर रहे हैं, जो कम्युनिटी में बिल्कुल घुल मिल कर काम कर रहे हैं, उन लोगों तक बात पहुंचना और उन लोगों के आपस का जो चर्चा है. जैसे राजस्थान में कुछ अभी कलेक्टर से मेरी बात हुई, उन्होंने एक बड़ा इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट किया. कुछ जगह एक स्कूल में उन्होंने एक पिंक रूम एस्टैब्लिश किया. okay. कि जब आप क्लास में होते हैं, आपको दर्द हो रहा है, थकान हो रही है, कंफर्टेबल फील नहीं कर रहे, तो एक रूम है जहां पर जाके आप रेस्ट करें, एंड दैट इज़ आइडेंटिफाइड एज अ पिंक रूम, क्योंकि उसमें आपको दैट इज़ स्पेसिफिकली यू नो दैट इशू इज़ वेरी क्लियरली एंड लार्जली एंड लाउडली एड्रेस्ड, यू नो, एंड दैट हैज़ बीन पोर्ट्रेड इन फ्रंट ऑफ द कम्युनिटी इन दैट वे. रेस्ट वाला जो पॉइंट है, मैं थोड़ा सा समय और लूंगी. ये जो रेस्ट वाला पॉइंट आपने इशू उठाया, बहुत सारे लोग जो इन टैबूज में बिलीव करते हैं और जो कल्चरल बैरियर्स जितने भी हैं, वो हमेशा ये बोलते हैं कि चलिए 5 दिन महिला को आराम करने का मौका तो मिल जाएगा. हाँ. तो ये भी एक इशू था जो हम डिस्कस नहीं कर पाए कम समय होने के कारण. तो क्या ऐसे इशूज़ को उठा के क्या आप उन टैबूज को आगे लेके जा सकते हो? ये टैबूज देखिए तोड़ने का सिर्फ और सिर्फ मुझे लगता है एक ही तरीका है, वो है बात करना. यू नो यू नीड टू हैव मोर पिंक रूम्स. और एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपने भी पॉइंट आउट की कि जितनी भी पॉलिसीज़ हैं, देखिए जब हमने गाइडलाइंस बनाई तो WCD भी इन्वॉल्व, 4 कम से कम डिपार्टमेंट जो हैं जो इन्वॉल्व हैं इस मेंस्ट्रुअल हाइजीन को डील करने के लिए. MHRD भी इन्वॉल्व है, हेल्थ भी इन्वॉल्व है, विमेन एंड चाइल्ड एंड वाटर एंड सैनिटेशन भी. तो सबके कॉम्पोनेंट में मेंस्ट्रुअल हाइजीन आता है, लेकिन आपस में लिंकेजेस और कन्वर्जेंस जो है वो कहीं इधर उधर होने के कारण क्या हो रहा है कि, और एक जो पैड सेंट्रिक पूरा कॉन्वर्सेशन हो गया. इट्स नॉट, इट शुड बी पैड सेंट्रिक कॉन्वर्सेशन. It should be, you know. And as what Meenakshi pointed out, it is about women's health. It's about women's dignity. Exactly. So we should not center this whole discussion around pads. अब मैं आपके पास आऊँगी एक last final comment के लिए. आज इस चर्चा में क्या आज थोड़ी चुप्पी टूटी है? आपसे जानूंगी सर, क्योंकि आपने बोला कि मुझे हिचक है. तो final comments मैं आपसे लूँगी कि आज आप पूरे एक घंटे के बाद
आपके थॉट्स क्या हैं और आपके विचारों से मैं प्रोग्राम क्लोज करूंगी फिर। थैंक यू। मैंने ये बोला था मुझे झिझक नहीं है, लेकिन मैंने कभी फेस नहीं किया था, लेकिन आज के बाद वो सारी चीज़ें भी खत्म हो गई और मुझे लगता है कि इस टाइप के प्रोग्राम्स और जागरूकता के लिए, अवेयरनेस के लिए काफ़ी चीज़ें आपने जो बोली आज, जो हमारे सलाहकार जो बताने वाले हैं, जानकार हैं, ऐसे लोगों से कन्वर्सेशन होना चाहिए लोगों का, जिससे बहुत सुधार आ सकता है। और आज मुझे खुद अच्छा फील हुआ कि आगे से अगर मुझे कोई दिक्कत होती है तो मैं इस बात पर टॉपिक पर आराम से बोल सकता हूँ किसी को भी। चलिए, और मानुषी छिल्लर आपके साथ, डॉक्टर भारती रावेकर, मीनाक्षी तृप्ति जैसे जब लोग रहेंगे तो आपको हमेशा, जब इनकी बातें सुनोगे तो हमेशा, आप हमारे पास टाइम बहुत कम है, आई एम रियली रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम, बट टुडे इट वॉज एन एनलाइटनिंग डिस्कशन, इट वॉज रियली अ प्लेजर लिसनिंग टू मानुषी, डॉक्टर भारती लावेकर, मीनाक्षी एंड तृप्ति, इट वॉज अ रियल प्लेजर टॉकिंग टू ऑल ऑफ यू, बट रिमेंबर दैट मेनी एक्टिविस्ट एंड ऑल द पीपल इंक्लूडिंग द लाइक्स which have been present in our RS studios have tried to make a difference in some way or the other. But perhaps the need of the hour is that we need braver and broader solutions how to tackle menstrual hygiene, and we should not reduce our discussion only around the menstrual hygiene day. It is a practice which should be practiced, implemented and executed almost every day. I thank again Manushi Chiller, Miss World, for coming on the program, Dr. Bharti Lavekar, Meenakshi and Tripti. It was a pleasure talking to all of you, and a very big thank you to this enlightening audience. It was a pleasure talking to all of you. Goodbye and thanks for watching.